तो गाइस आप अपने कार के दरवाजे खोलते हैं और वो दरवाजे कुछ इस तरह आवाज़ कर रहे हो और आप इस आवाज़ से बहुत ही इरिटेट हो चुके हो, तो ये आवाज़ आप अपने आप भी रिमूव कर सकते हो। किसी मैकेनिक पे ले जाने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही ईजिली आप रिमूव कर सकते हो। वो कैसे, उसके लिए देखिए पूरा व्लॉग एंड तक आपको बताएंगे कि ये आवाज़ रिमूव कैसे कर सकते हो आप। तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो लोग? आई होप सब अच्छे होंगे। वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। तो आज एक साल में मेरा फॉलो करने का डे 104। तो सुबह सुबह तैयार होकर निकले गए इस तरफ। घर से पहुंचने के बाद हम पे ये बलिनो आई। इस बलिनो के हमको डेंटिंग पेंटिंग करनी थी, जैसे इसका आगे का बम्पर ये कहीं कहीं जगह से स्क्रैचेज हो रखा था और इसके जो आगे पीछे के जो क्वार्टर पैनल है, राइट का लेफ्ट का दोनों, तो इसमें हमने ऐसे ब्लेड मार के फिर इसमें हमने बॉडी पिलर भरा। बॉडी पिलर भरने के बाद इसमें अच्छे से घिसा। इसको घिसने के बाद इसको ऐसे छोड़ दिया। इसका फाइनल आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो गाइस अगर आप अपने कार के दरवाजे खोलते हो और वो कुछ इस तरह आवाज कर रहे हो और आप इस चीज आवाज से बहुत ही इरिटेट हो चुके हो, परेशान हो चुके हो, आपको इस आवाज को बंद करना है। तो इस आवाज को बंद करने के लिए आपको किसी मैकेनिक की दुकान पे जाने की जरूरत नहीं है। इस आवाज को अपने आप भी रिमूव कर सकते हो। वो कैसे, तो उसके लिए देखिए पूरा व्लॉग एंड तक आपको बताएंगे कि इस आवाज को आप अपने रिमूव कैसे कर सकते हो बहुत ही इजीली। तो चलिए बताते हैं। तो गाइज आपको किसी भी स्पेयर पार्ट वाली दुकान पे जाना और एक ग्रीस का पैकेट लेना है। इस ग्रीस के पैकेट को लेके आपको ग्रीस निकाल के इस जगह पे अच्छे से ऊपर नीचे हर जगह अच्छे से लगा देना है। और फिर देखिए इस गेट की आवाज़ बंद हो चुकी है और इसी गेट की तरह आपकी गाड़ी की जो आवाज़ है वो भी बंद हो जाएगी गेट की। तो कैसा लगा व्लॉग कमेंट बताना, ये बात है वो पता थे कमेंट बताना। मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में। बाय, ओके, फॉलो